इस गरीब पपी का इन अमीर जादों ने दिल तोड़ दिया गाइस। चेक करो किस तरह शौकिया मारे अपनी नई बोर्ड दिखाकर। ये अपनी पुरानी बोर्ड पर घूम रहा तो इसे घूमने ही नहीं दे रहे गाइस। ये चेक करो मेहनत करने की सोच रहा है। एक शिप पे जा रहा है, मछलियां पकड़ रहा है, मछलियां बेच रहा है गाइस। चेक तो करो, ओए कितना क्यूट लग रहा है। खूब मेहनत कर रहा है। गुब्बारे लेके जा रहा है, एक साहिल पर गुब्बारे बेच रहा है। कहता है ये क्या मेरा मजाक उड़ाएंगे, अब मैं इन्हें अमीर बन के दिखाऊंगा। चेक करो एक बोतलों का स्टॉल लगा रहा है और बोतलें बेच रहा है गर्मी में। ठंडा पानी लो, ठंडा पानी लो, अपना कलेजा ठहरो गाइस। ओए थोड़े थोड़े कर काफी ज्यादा पैसे जमा कर लेता है। एक नई बोर्ड लेता है, याशी मारता है, घूमता है, फुल इंजॉय।